ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਪਿਆਰੇ ਬੱਚੇ, ਸਵਾਗਤ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਹੱਲ ਕਰਾਂਗੇ 8ਵੀਂ ਜਮਾਤ ਦਾ ਗਣਿਤ ਦਾ ਪੇਪਰ ਜੋ ਅੱਜ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਸਤੰਬਰ 13 ਸਤੰਬਰ ਵਾਲਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟਾ, ਇਹਦੇ ਸਹੀ ਆਂਸਰ ਆਪਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਵੀ ਕੀ ਆਉਣੇ ਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਕੁਐਸਚਨਾਂ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸਮਝ ਲੈਣਾ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਆਂਸਰ ਦਾ ਵੀ ਮਿਲਾਨ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟਾ, ਚਲੋ ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ। ਹੇਠਾਂ ਦਿੱਤਾ ਗ੍ਰਾਫ ਕੁਝ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੇ ਪਸੰਦੀਦਾ ਫਲਾਂ ਸੇਬ, ਕੇਲੇ, ਅੰਗੂਰ ਅਤੇ ਅੰਗੂਰ, ਅੰਬ ਅਤੇ ਸੰਤਰੇ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀਸ਼ਤ ਨੂੰ ਦਰਸਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਪਾਈ ਚਾਰਟ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਹੇਠ ਲਿਖਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਕਥਨ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਸਭ ਤੋਂ ਘੱਟ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਫਲ ਸੰਤਰਾ ਹੈ, ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ। ਅੰਬ ਅਤੇ ਅੰਗੂਰ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਕੁੱਲ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੀ ਅੱਧੀ ਤੋਂ ਘੱਟ ਹੈ। ਅੰਬ ਅਤੇ ਅੰਗੂਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਤੀਸ਼ਤ ਮਾਤਰਾ ਹੈ, ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਧੇ ਤੋਂ ਘੱਟ ਹੈ, ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ, ਅੱਧੇ ਤੋਂ ਘੱਟ ਹੈ। ਸੇਬ ਅਤੇ ਕੇਲੇ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੀ ਕੁੱਲ ਗਿਣਤੀ, ਸੇਬ ਅਤੇ ਕੇਲੇ ਨੂੰ ਪਦਾਰਥ ਇਹ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਇਹ ਕੁੱਲ ਗਿਣਤੀ ਕੁੱਲ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੀ ਅੱਧੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਵੀ ਅੱਧਾ ਇੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਬਣਨਾ ਸੀ, ਹੈ ਨਾ, ਇੱਥੇ ਜਾ ਕੇ, ਤਾਂ ਇਹ ਅੱਧੀ ਤੋਂ ਘੱਟ ਆ, ਪਰ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਅੱਧੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਆ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਗਲਤ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਇਹੀ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ ਵੀ ਵਿੱਚ ਆਫ ਦਾ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਟਰੂ, ਕਿਹੜਾ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤਾਂ ਤੀਜੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਲਈ। ਠੀਕ, 2/5 ਬ੍ਰੈਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ 3/7 + 4/5 ਕਿੰਨਾ ਆਉਣਾ ਸੀ? ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਬ੍ਰੈਕਟ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਵੀ 3/7 + 4/5 ਲਘੁੱਤਮ ਲਵਾਂਗੇ, 7 × 5 = 35 ਹੋਜੂ, 5 ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਹੋਜੂ 7 ਇਹਦੇ ਨਾਲ, 15 × 7 = 28, 15 ਅਤੇ 28 ਦਾ ਜੋੜ ਕਰ ਦਾਂਗੇ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬਣ ਜੂਗਾ 43/35, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਗੁਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ, 2/5, 2/5 ਨੂੰ ਗੁਣਾ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ, 43/35, 43 ਨੂੰ 2 ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਕੀਤੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆ ਜੂਗਾ 86, 35 ਨੂੰ 5 ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਕੀਤੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆ ਜੂਗਾ 175। ਠੀਕ, ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆ ਜੂਗਾ ਆਨਸਰ 86/175, ਥਰਡ ਆਪਸ਼ਨ 86/175। ਹੇਠ ਲਿਖਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਇੱਕ ਪੂਰਨ ਘਣ ਸੰਖਿਆ ਦੇ ਗੁਣਨ ਖੰਡ ਨਹੀਂ ਦਰਸਾਉਂਦਾ? ਕਿਹੜਾ ਇੱਕ ਪੂਰਨ ਘਣ ਸੰਖਿਆ ਦੇ ਗੁਣਨ ਖੰਡ ਨਹੀਂ ਦਰਸਾਉਂਦਾ? ਦੇਖ ਲਓ ਵੀ ਕਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰਿਪਲੇਟ ਨਹੀਂ ਬਣੇ ਹੋਏ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ, ਇੱਥੇ 6 ਦੇ ਟ੍ਰਿਪਲੇਟ ਬਣੇ ਆ, ਇੱਥੇ ਬਣੇ ਆ, 3 ਦੇ ਵੀ ਬਣ ਗਏ, 1 + 3 ਵੱਧ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਤੀਜੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹੜੀ, ਇਹ ਪੂਰਨ ਘਣ ਸੰਖਿਆ ਦੇ ਗੁਣਖੰਡ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਰਸਾਉਂਦੀ। ਇੱਕ ਘਣਾਕਾਰ ਬਕਸੇ ਦਾ ਆਇਤਨ 1331 ਹੈ, ਬਕਸੇ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਦੀ ਲੰਬਾਈ ਕਿੰਨੀ ਹੋਜੂ ਬੇਟਾ? 11, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ 11 ਨੂੰ ਜੇ 3 ਵਾਰ ਗੁਣਾ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਬਣ ਜੂਗਾ, 1331, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਜੇ 1331 ਦਾ ਘਣ ਮੂਲ ਕੱਢਾਂਗੇ ਕਿਊਬ ਰੂਟ, ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਆ ਜੂਗਾ, 11। ਇਹਦੇ ਲਈ ਵੀ ਥਰਡ ਆਪਸ਼ਨ ਸਹੀ ਬਣਨੀ ਸੀ। ਅਵਤਾਰ ਦੇ ਪਿਤਾ ਦੀ ਉਮਰ, ਅਵਤਾਰ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ 3 ਗੁਣਾ ਤੋਂ 4 ਸਾਲ ਘੱਟ ਹੈ, ਜੇ ਅਵਤਾਰ ਦੀ ਉਮਰ 1 ਸਾਲ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸਦੇ ਪਿਤਾ ਦੀ ਉਮਰ, ਦੇਖੋ ਬੇਟਾ 3 ਗੁਣਾ ਮਤਲਬ ਜੇ ਅਵਤਾਰ ਦੀ ਉਸ ਤਾਂ 3 ਗੁਣਾ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਜੂ, 3x ਤੋਂ 4 ਸਾਲ ਘੱਟ ਹੈ ਤਾਂ ਮਾਈਨਸ ਕਰਨਾ ਪਊ, ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਜੂਗਾ, 3x - 4, ਪਹਿਲੀ ਆਪਸ਼ਨ। ਹੇਠ ਲਿਖਿਆ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਸੰਖਿਆ ਨੂੰ 6 ਨਾਲ ਵੰਡਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਕਿਹੜੀ ਸੰਖਿਆ ਨੂੰ 6 ਨਾਲ ਵੰਡਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ? ਵੀ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਸੰਖਿਆ ਨੂੰ 6 ਨਾਲ ਵੰਡਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਸੰਖਿਆ 6 ਨਾਲ ਕਿਹੜੀ ਵੰਡੀ ਜਾਂਦੀ, ਜਿਹੜੀ 2 ਅਤੇ 3 ਦੋਹਾਂ ਨਾਲ ਵੰਡੀ ਜਾਵੇ, ਇਹਦੇ ਮਗਰਲੇ ਪਾਸੇ ਲਾਸਟ ਡਿਜਿਟ 0 ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ 2 ਨਾਲ ਵੰਡੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਅੰਕਾਂ ਦਾ ਜੋੜ 3 ਅਤੇ 3 6, 3 × 15 ਬਣਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ 3 ਨਾਲ ਵੰਡਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ 3 ਨਾਲ ਵੀ ਵੰਡੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜੇ 2 ਅਤੇ 3 ਦੋਨਾਂ ਨਾਲ ਵੰਡੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਇਹ 6 ਨਾਲ ਵੀ ਵੰਡੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। 0.6 ਕਿਸ ਦੇ ਉਲਟ ਕਰਮ ਨੂੰ ਦਰਸਾਉਂਦਾ ਹੈ? ਚਲੋ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ 0.6 ਨੂੰ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਜੂ ਇਹ, 6/10, 2 'ਤੇ ਕੱਟ ਦਈਏ ਜੇ ਬਣ ਜੂਗਾ 3/5, ਇਹਦਾ ਉਲਟ ਕਰਮ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਜੂਗਾ, ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਉਲਟ ਕਰਮ ਦੇਖੀਏ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਲਟ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਜੂ ਇਹਦਾ, 5/3। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਵੀ 5/3 ਕਿਹਨੂੰ ਦਰਸਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਇਸ ਨੂੰ, 3 × 3 = 3, 3 ਅਤੇ 2 = 5, ਮਤਲਬ 5/3 ਆ ਜਿਹੜਾ ਕਿਹੜੀ ਆਪਸ਼ਨ 'ਚ ਬਣਦਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਥਰਡ ਆਪਸ਼ਨ 'ਚ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਲਈ ਥਰਡ ਆਪਸ਼ਨ ਸਹੀ ਬਣਨੀ ਸੀ। ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ 2 ਚਤੁਭੁੰਨਾਂ ਦਾ ਗੁਣਫਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੋਨਾਂ ਭਿੰਨਾਂ ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਮੰਨ ਲਓ ਆਪਾਂ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ 1/2 ਲੈ ਲਈਏ, 1 ਭਿੰਨ 1 ਲੈ ਲਈ, 1/3, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਗੁਣਫਲ ਕਰ ਲਿਆ ਆਪਾਂ 1/6, 1/6 ਆ ਜਿਹੜਾ 1/2 ਤੋਂ ਵੀ ਛੋਟਾ, 1/3 ਤੋਂ ਵੀ ਛੋਟਾ, ਮਤਲਬ ਦੋਨਾਂ ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਹੈ। ਠੀਕ, ਦੂਜੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਜੂਗੀ, ਰੀਨਾ ਕੋਲ 8/11 ਮੀਟਰ ਲੰਬਾ ਰਿਬਨ ਹੈ, ਇਹ ਉਸਨੂੰ 2/11 ਮੀਟਰ ਲੰਬੇ 2 ਟੁਕੜਿਆਂ ਵਿੱਚ ਕੱਟਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਸ ਰਿਬਨ ਵਿੱਚੋਂ ਅਜਿਹੇ ਕਿੰਨੇ ਟੁਕੜੇ ਕੱਟੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਨ? ਦੇਖੋ ਬੇਟਾ, ਹਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਰਾਬਰ ਹੈ 11, 8 ਨੂੰ ਅਸੀਂ 2 ਮੀਟਰ ਦੇ ਟੁਕੜਿਆਂ 'ਚ ਕੱਟਣਾ, ਸਿੱਧਾ ਹਿਸਾਬ ਜੇ ਦੇਖੀਏ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਿੰਨੇ ਟੁਕੜੇ ਕੱਟੇ ਜਾਣਗੇ, 4, ਤੀਜੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਜੂਗੀ। ਜੇਕਰ
बराबर जीरो, तो सी बटा डी संख्या ए बटा बी का की है जुड़ात्मक उल्ट है। ठीक, ये तो बहुत सौखा सी, मतलब जे असी किसी संख्या के दूसरी संख्या जोड़ी जो उत्तर जीरो आ रहा तो पहली संख्या दूसरी संख्या का जुड़ात्मक उल्ट है, जां आप कही दूसरी संख्या पहली संख्या का जुड़ात्मक उल्ट है। बहुत सिंपल सी, 21/5 संख्या 11 का गुणज है तो 22 वाली संख्या, 22 एक अंक वाली संख्या तो 22 का मुल की आएगा भी 4 आएगा। ठीक है, तुसी भर के भी देख सकते सी, बाद च 11 ना भाग करके 4 ऑप्शन सही आजूगी, थर्ड ऑप्शन। हेठ लिखिया विचों केड़ी एक घन संख्या नहीं हो सकती, केड़ी नहीं हो सकती भी 900, क्योंकि 900 के मगर 2 0 लगिया ने, तो वह संख्या कदे भी परफेक्ट क्यूब नहीं हो सकती, एक पूर्ण घन नहीं हो सकती जिदे अंदर 2 0 लगिया हो। ठीक, तो यह गलत है, फोर्थ ऑप्शन आऊगी। हेठ लिखिया विचों केड़ा कथन सच है, केड़ा कथन सच है बेटा, बहुत सौखा सी, तो बौलक आ जिहड़ा हमेशा दिते गए अंकड़े विचों ही कोई ना कोई संख्या हुंदी है। संख्यावां पंक्तियां 756 माइनस 152, 908 माइनस 809 तो प्राप्त संख्यावान किस संख्या में वंडिया जाऊगा, जो आप इन माइनस करा 99 बन जूगा, 99 बन जू, इधरों भी घटा करा 99 बन जू। ठीक है, तो जी कि संख्या में वंडी जाएगी हमेशा पहली संख्या न। 2 अंकों वाली एक संख्या इसके अंकों के स्थान बदलते प्राप्त हुई संख्या में जोड़ा जाता है, इस तरह प्राप्त हुआ जुड़फल हेठ लिखिया विचों किस संख्या में निश्चित रूप में भाग योग होगा। तो आप कोई भी संख्या लै लें 2 अंकों वाली, मान लो मैं 23 लै ली, तो जे असी ये अंकों बुलटा लीए तो बन जूगा 32, इन्हों का सम करना जोड़ कर दो कि बन गया भी 55, तो 55 हमेशा कि वंडिया जाएगा, देखो इतों पता लगता अपन 55 5 भी वंडिया जाता, 55 11 भी वंडिया। हूँ अपने को 2 ऑप्शन आ गई, इन्हें आप देखना भी कि है, तो आप एक होर संख्या लैके वेख लाँगे, तो लै लेना मैं 12, तो यदा उल्ट कर देंगे 21, दोवों का जोड़ कर देंगे कि बन जूगा भी 33। हूँ 33 कि वंडिया जाता, 11 से ही वंडिया जाता, तो जी हमेशा संख्या 2 अंकों वाली तो उसके अंकों का स्थान बदल के संख्या बनू उन्हों का जोड़ करा, वो हमेशा कि वंडी जाऊगी 11 नाल, थर्ड ऑप्शन आऊगी। चतुर्भुज के कोण 4:5, 5:10, 11 के चारे कोण पता करो, अनुपात दिते हुए हैं तो कोई ना कोई कॉन्सटेंट रकम ये मल्टीप्लाई हुई है, तो आप एक्स मान लाँगे, उन्होंने तो कोण साढ़े को आ गए 4x, 5x, 10x, 11x, सारे कोणों का जोड़ कितना होता बेटा 360, तो जोड़ कर दो 4 से 5 9, 9 से 10 19, 19 से 11 कितना बन जूगा 30, मतलब 30x बराबर 360, सारे का जोड़ 360 हो जूगा, तो एक्स कि बराबर हो जाऊ 30, उधर जाके भाग च हो जूगा, इधर गुणा च है 360 बटा 30, 12 30 36, एक्स आ गया अपने को 12, तो कोण किन्ने हो गए भी, पहला कोण किन्ने डिग्री का सी 4x, मतलब 12 4 48, 12 ना गुणा कर दो सारे, 12 5 60, 12 10 120, 12 11 करा 132, आ बन गए अपने कोण 48 60 120 132, सैकंड ऑप्शन। एक चतुर्भुज में वो तो वह 90 डिग्री के किन्ने कोण संभव हैं, किन्ने कोण संभव है भी 90 डिग्री के वो कोण किन्ने बन सकते हैं, 4 बन सकते हैं, आयत या वर्ग में बनते हैं। ठीक है, अनीता को 1800 रुपये हैं, 1800 दे कोल पहला ही है, ठीक है मैं लिख लैना, उस तो बाद भी उसने एक नवा गिटार खरीदना जिसकी कीमत 12000 है, वह हर हफ्ते 600 बचाती है, जे एन हफ्त्या की संख्या में दर्शाता है तो कि स्थिति बनेगी हेठलियाँ विचों, तो एन का मुल की होगा, 600 बचाती है किन्ने हफ्ते ने भी एन, तो 600 n, एक हफ्ते एन बचाती है, एन हफ्त हफ्त संख्या सॉरी एक हफ्ते भी 600 बचाती है, तो टोटल किन्ने बचाऊगी 600 × n, मतलब 600 n, खरीदना की है उन्हें एक गिटार जी का मुल कि है 12000, आ बनूगी क्वेश्चन 1800 + 600 n बराबर 12000। जे असी इनू हल कर लेंगे समीकरण हल सू करनी होंगी 1800 तो जाके माइनस का हो जूगा, बाद 600 ना डिवाइड कर देंगे साढ़े को एन की वैल्यू 17 आ जाएगी, सैकेंड ऑप्शन सही आजूगी। ठीक, एक परचून स्टोर से एक प्लास्टिक के गमले की कीमत एक झाड़ू की लागत नो 50 वध होंदी है। ठीक है, झाड़ू की लागत जे मैं झाड़ू की लागत आप मान लें भी एक्स, ठीक है झाड़ू की लागत एक्स मान ली, तो गमले की किन्नी बन जूगी, फिर देखो गमले की किन्नी बन जूगी, 50 मीटर वध होंगी तो एक्स प्लस
50। चलो हुण आपां नूं की कहिंदे आ वी दो गमलिआं दी कीमत दा तीन झाड़ूआं दी कीमत नाल अनुपात। दो गमलिआं दी कीमत दा, दो गमले मतलब दो नाल गुणा कर देंगे तो दो एक्स प्लस 100 ते तीन झाड़ू, झाड़ू एक एक्स, तीन झाड़ू मतलब तीन एक्स, किन्ना भी यह अनुपात दिता अपन 5/6 मतलब 5:6 तो 6 नूं असां इधर 5 नूं इधर कर दो गुणा 12x प्लस 600 बराबर 15x। साढ़ा 12x है उधर जाके माइनस का हो जूगा मतलब कि बन जू ये 3x, 3x बराबर 600 दे, x बराबर 600 नूं आपां 3 नाल की कर देंगे भाग, 600 नूं 3 नाल भाग करके कि आ जू बेटा अपने को 200। ठीक, मतलब जो एक्स आ गया अपने को झाड़ू की कीमत कितनी आ गई 200, पर आपां की पूछी इन्होंने गमले की कीमत 200 दे विच 50 होर जोड़ देंगे। देखो 200 दे विच 50 जोड़ के किन्ना आजू अपने को 250, गमले की कीमत आ जी 250 आजूगी। ठीक है, दोबारा फिर देख लो, पहला आप झाड़ू मान लिया एक्स, गमले की कीमत उदो तो 50 ज़्यादा है। ठीक है, उदू बाद कहते दो गमलिया तो तीन झाड़ूआ का, दो गमले मतलब इन्हू दो गुणा कर दो, दो एक्स प्लस 100 बन जू, ये दो एक्स इतने 50 × 100, तीन झाड़ू 3x बन गए बराबर की दे 5/6 दे, 5/6 अनुपात हो जाता तो उपर नीचे गुणा करती क्रॉस, 6 नूं इधर की 12x प्लस 600, 3x नूं 5 नाल की 15x, तो जिहड़ा 600 इधर प्लस दा सी उधर जाके माइनस का हो जा, 15 × 12 कटते 3x, 3x बराबर 600, एक्स बराबर 600/3 मतलब 200। यह आ गई झाड़ू की कीमत एक्स, गमले की कीमत एक्स प्लस 50 है मतलब 200 दे विच 50 जोड़ते कि आजूगा 250, 250। एक विलखण चतुर्भुज की रचना लई घट तो घट किन्ने मापां की जरूरत पैंदी आपां नूं, 5, ये तो बहुत सौखा है, आ भी बहुत सौखा सी बेटा 21। जो दो विकरणों का माप दिता हो डैश की रचना की जा सकती है, किस की रचना की जा सकती है, रंबस की, सम चतुर्भुज की। संख्या 9 नूं एम विचों घटाउण ते किहड़ा व्यंजक प्राप्त होया, 9 नूं किहदे विचों घटाउणा है, एम विचों, तां उहनूं आपां की लिखांगे एम माइनस 9, थर्ड ऑप्शन। ठीक है, एक्स का मुल की होएगा जे व्यंजक है जिहड़े ये बराबर हो जाए तो बराबर कर दो, फिर 3x - 4 कि बराबर हो जूगा 2x + 1 दे, 2x है इनू इधर लियाओ, एक्स वाले एक पासे कर लेंगे, इधर प्लस दा सी उधर जाके माइनस का हो जूगा, आ भी इधर माइनस का परले पासे जाके की हो जूगा प्लस का, 3x चो 2x कढ़ांगे, एक्स ही रहू कला, 1 + 4 कि होजू 5, तो एक्स का मुल कि आजू अपने को 5 आजूगा। ठीक, थर्ड ऑप्शन, 243 के घन का इकाई दंक की होगा, हुण आपां इहदे घन दे इकाई दंक तां पुछां, आपां लास्ट जिहड़ा इकाई दंक आ उहदा घन कर देंगे, इहदे विच देखांगे इकाई दंक किन्ना बनदा, 33 + 9 = 27 बन गया, इहदे विच किन्ना अंक आ इकाई दा, भी 7, तां इस दे घन दे विच भी इकाई दंक किन्ना होएगा, 7 होएगा, थर्ड ऑप्शन। हेठ लिखे विचों किहड़ा अपने घन दे बराबर है, किहड़ा बराबर है, भी -1, जदों -1 दा असीं घन करांगे तो वह -1 × -1 × -1 बन जूगा, मतलब उत्तर कि आजूगा अपने को -1 ही आजूगा। ठीक है ना, तो थर्ड ऑप्शन आ जाएगी। 13 ते 14 के वर्गों विचकार कितनी प्रकृतिक संख्यावां हन, भी 26, तो आपां पता ही है भी n + 1 के वर्गों विचकार कितनी संख्यावां होंदियां, 2n, मतलब जिहड़ी छोटी रकम हुंदी है असीं उहनूं 2 नाल गुणा कर दिंदे आ। एक वर्गाकार खेत का खेतफल 31.36 मीटर की दो है, खेत की भुजा पता करो, ये भी सिंपली है, वंड विधि नाल असीं कर सकते सी, दो दो दे जोटे बना लेंगे, पहला किन्ने जाऊगा भी 5 × 5 = 25 घटा कर देंगे। ठीक है ना, उदू बाद इहदा असीं दुगुणा करना हुंदा, किन्ने ते भी 6 ते, 6 ही नाल लाउणा, जे 6 ते लैके जाणा तां 6 ही नाल लावांगे, तां इह अपने कोले इत्थे भी दशमलव लग जाएगा, कैंसल है ना, तां अपना किन्ना आजू इह वंड भी ना करके 5.6 मीटर, दूसरी ऑप्शन आ जूगा। 1 to 1000 तक कुल किनिया संख्यावान पूर्ण घन हैं, देखो भी 1 का घन करेंगे 1, 2 का घन करेंगे 2 × 2 = 4 × 8, 3 का घन करेंगे 33 × 9 = 27, 4 × 4 = 64, 4 का घन, 5 का घन 125, 6 का घन 216, 7 का घन 343, 8 का घन 512, ठीक है, 9 का घन 729, 10 का घन 1000, तो गिन लो भी किनिया हो गई, 1000 ते 3 7 ते 3
दस एक तो हज़ार तक कि संख्यावान ने भी दस संख्यावान ने ठीक है आप करके वेख लिया जे हज़ार तो हज़ार तक ही गिनी आप कि संख्यावान आ गई अपने को दस आ गई वो छोटी तो छोटी संख्या पता करो जिस नाल 192 वंडण ते एक भागफल पूर्ण घन बन जाए अपन पता सौखा ही है 192 दे सब तो पहला आप की बनाने गुणनखंड दो ते 96 आ गया फिर दो ते भी 48 आजू फिर दो ते करांगे 24 आजू फिर दो ते करांगे 12 आजू फिर दो ते करांगे 6 आजू फिर दो ते करांगे 3 आजू फिर 3 ते देखो भी 3-3 दे ट्रिपलेट बना लो जिहड़ा बाकी बच गया उहदे नाल आपां नूं की करनी पऊगी भाग एक ता बन गया एक दो हुण जिहड़ा आहा ये बाकी बच गया तो यह अपन नहीं चाहिए तो सानू इस नाल की करनी पेगी भाग कि भाग करनी पेगी भी 3 भाग करनी पेगी ठीक है तो ये कि ऑप्शन होनी सी पहली दूसरी ऑप्शन 3 समांतर चतुर्भुज लई केड़ा सही नहीं है देखो भी ये होंगी अपनी समांतर चतुर्भुज ठीक है ये आमो सामने दी भुजावां जिन्हों असी सनमुख भुजावां बोलते हैं बराबर होंदिया ने आ भुजावां बराबर होंदिया ने ते इन्हां दे कोण भी आ जिहड़े ये बराबर होंदे आ चलो किहड़ा सही नहीं इस दीआं सनमुख भुजावां बराबर होंदियां ये सही है इसदे सनमुख कोण बराबर होंदे ये भी सही है इस दे विकिरण जिहड़े एक दूजे नूं समद्विभाजित करदे ने ये भी सही है ठीक है इस दीआं लागमियां भुजावां बराबर होंदियां आ भुजावां कहिंदे बराबर ने देखो भी आ भुजा कहिंदा इहदे बराबर है गलत है ये लागमियां भुजावां बराबर नहीं होंदियां तो ये लास्ट ऑप्शन आजूगी समांतर चतुर्भुज लई ये सही नहीं है ठीक है ये सीगा तुहाडा 13 तरीक वाला 8वीं का मैथ का पेपर मैं उम्मीद है तुहानू ये समझ आ गया होगा थैंक यू।